Click on subscribe button and press bell icon for daily recipe. मैं इसे टेस्ट करूंगी। बहुत ही टेस्टी है। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं ब्लैक फॉरेस्ट केक, जिसके लिए हम सबसे पहले स्पंज तैयार करेंगे। तो स्पंज के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, मैदा लिया है हमने 150 ग्राम, कप्स में होगा 1 कप और 2 टेबलस्पून। अंडे लिए हमने 6 अदद। पाउडर शुगर ली हमने 150 ग्राम, कप्स में होगी 1 कप। कोको पाउडर लिए हमने 6 टेबलस्पून, ग्राम्स में होगा ये 60 ग्राम। बेकिंग पाउडर लिए हमने 1 टेबलस्पून, ग्राम्स में होगा ये 10 ग्राम्स। और वनीला एसेंस लेंगे हम 1 टीस्पून। सबसे पहले हम मैदे में कोको पाउडर और बेकिंग पाउडर को मिक्स कर लेंगे। बेकिंग पाउडर, इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गए, इन्हें साइड पे कर देंगे। एक बोल लेंगे, उसमें अंडे डाल देंगे। अंडे जब भी आप इस्तेमाल करें केक में तो वो रूम टेम्परेचर में आने चाहिए। फ्रिज से निकाल के अंडे कभी इस्तेमाल ना करें, वरना आपका केक ख़राब हो जाएगा। अंडे हमने सारे डाल लिए, 6 के 6 अंडे डाल लिए। अब इसे अच्छे से बीट कर लेंगे। पाँच मिनट तक अंडों को हमने अच्छे से बीट किया। अब हम इसमें पाउडर शुगर डालेंगे और इसे बीट करते जाएंगे। अच्छे से चीनी अंडों में मिक्स हो गई है। अगर आप ओवर बीट करेंगे तो आपका केक ख़राब हो जाएगा। बस ये देखें, चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद बीटर को बंद कर दें। अब हम इसमें डालेंगे वनीला एसेंस। अब हम बीटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, अब इसे हाथ से फोल्ड करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कोको पाउडर, मैदा, बेकिंग पाउडर जो हमने मिक्स करके रखा था, एक एक चम्मच डाल के इसे फोल्ड करते जाएंगे। सारा एक साथ नहीं डालेंगे, एक एक चम्मच करके डालेंगे। 1 चम्मच डालेंगे, इसे फोल्ड करेंगे। इसी तरह डालते जाएंगे और फोल्ड करते जाएंगे। ये जो बचा हुआ ये सारा डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। बैटर सारा फोल्ड हो गया। अब हम एक माइक्रोवेव सेफ बोल लेंगे, बटर पेपर लगाएंगे, ऑयल लगाएंगे और इस पर ये सारा बैटर डाल देंगे। अब इसे सेट कर लेंगे और इसको हम बेक करेंगे माइक्रोवेव में तकरीबन 10 मिनट के लिए, हाई पावर पे। आप चाहें तो आप इसे ओवन में बना सकते हैं। ओवन में इस तरह करें कि 180 डिग्री पे आप ओवन को प्री हीट कर लें तकरीबन आधे घंटे के लिए, और इसे बेक करें 180 डिग्री पे रख के तकरीबन 25 मिनट के लिए। और इसको जैसे ये बैटर तैयार हो उसे मॉल में डाल के उसे फ़ौरन बेक करें। अगर आप पड़ा रहेगा तो केक ख़राब हो जाता है। 100 पावर पे तकरीबन 10 मिनट के लिए। केक बेक हो चुका है, इसे निकाल लेंगे। केक को चेक करने का तरीका यह है कि केक आपका बेक हुआ है कि नहीं हुआ। कोई भी टूथपिक्स ले लें, उससे इस तरह से सेंटर में डाल के चारों तरफ से चेक करें कि केक हमारा बेक हुआ है। ये देखें, मेरा हर तरफ से केक बेक हो चुका है। ये देखें, बिल्कुल क्लीन आ रही है, कोई इस पर केक नहीं लगा हुआ। अगर आपका केक चिपक रहा है तो इस पर जाके लग जाएगा, तो इसका मतलब आपका केक कुक नहीं हुआ। तो इसे थोड़ा सा टाइम और दे दें। मैंने जो केक तैयार किया है वो 7 मिनट में तैयार हुआ है। आपकी पावर पर डिपेंड करता है आपके माइक्रोवेव की पावर कितनी है। मेरी पावर में 7 मिनट में तैयार हो गया है। आपके माइक्रोवेव में 10 मिनट भी लग सकते हैं, लेकिन मेरे माइक्रोवेव में 7 मिनट में ये केक तैयार हो गया। अब हम इसे रूम टेम्परेचर में आने देंगे, उसके बाद हम इसके ऊपर फ्रोस्टिंग करेंगे। केक ठंडा हो गया, अब इसे निकाल लेंगे हम। बटर पेपर उतार लेंगे। बटर पेपर उतार लेंगे सारा।
कटिंग कर लेंगे इसकी। अब इसके 2 हिस्से कर लेंगे हम केक के। ये हमने कर लिया इसके हिस्से। केक के 2 स्पंज कर लिए हमने। अब हम इस पे सिरप लगाएंगे। चेरी सिरप लगा लें अगर आपके पास चेरी सिरप है, वरना आप पाइनएप्पल सिरप भी लगा सकते हैं। अब हम ब्लैक फॉरेस्ट केक की फ्रॉस्टिंग और फिलिंग करेंगे, जिसके लिए हमने चीज़ें ली हैं। मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है 1/2 kg, 1/2 कप चेरीज का कैन लिया है, डार्क चॉकलेट लिया है मैंने 100 ग्राम, जिसे मैंने पील कर लिया है। शुगर सिरप लिया है मैंने 1 कप, 1/2 कप मैंने चीनी ली और 1 कप मैंने पानी लिया और उससे मैंने सिरप बना लिया, शुगर सिरप। हमने 2 स्पंज कर लिए। जो ऊपर वाला स्पंज है वो हम नीचे रखेंगे और नीचे वाला ऊपर रखेंगे। अब हम इस पे शुगर सिरप लगाएंगे। शुगर सिरप इसलिए लगाएंगे कि जो हमारा स्पंज है वो सॉफ्ट हो। शुगर सिरप लगा लिया हमने। अब इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे। इस तरह सारी क्रीम फैला लें। अब इसे स्प्रेड कर देंगे। क्रीम लगा दी। अब हम इस पे चेरीज लगाएंगे। अब इसके ऊपर दूसरा स्पंज रखेंगे। इसको सेट कर लें। शुगर सिरप लगाएंगे। शुगर सिरप लगा लिया। अब इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे। अब इसे सेट कर लेंगे। अब साइडों में लगाएंगे। अब इसे सेट कर लेंगे। क्रीम हमने लगा लिया। अब हम इस पर चॉकलेट लगाएंगे, इस तरह पकड़ के। अब इसे डेकोरेट कर लेंगे। ये लगा लिया। अब हम सेंटर में बनाएंगे। और इस पर चेरीज लगाएंगे। चेरीज लगा दी। अब हम सेंटर में, सिर्फ सेंटर में जो हमने पील की हुई चॉकलेट है वो डाल देंगे। तैयार है ब्लैक फॉरेस्ट केक। बहुत ही सिंपल मैंने इसे डेकोरेट किया। अगर आपको अच्छा लगेगा तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस बटन पर क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं।